बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर हुए और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक ये है कि हमने देखा पूरी दुनिया के अंदर सोशल मीडिया से अर्निंग की जाती है, वहाँ पे पॉजिटिव इस्तेमाल किया जाता है सोशल मीडिया का। लेकिन जो ये एप्लीकेशंस हैं लाइक टिकटॉक, स्नैक वीडियो, यहाँ पे हमने देखा है कि पाकिस्तान में बेहयाई के ये अड्डे बनते जा रहे हैं और यहाँ पे सिर्फ बेहयाई तक ही अगर महदूद रहता तो बहुत सारे लोग जो हैं बेहयाई को भी इंजॉय करते हैं। और इसके बाद अब ये ट्रेंड आना शुरू हो गया कि ख़तरनाक स्टंट्स परफॉर्म किए जा रहे हैं। ख़तरनाक स्टंट्स कैसे परफॉर्म किए जा रहे हैं इसके बारे में मैं आपको तफसील से बताता हूँ। तो ये जो ट्रेंड है कि स्टंट्स परफॉर्म करने हैं और कानून के जो इदारे हैं वो सोए रहते हैं, जब तक कोई हादसा रोनुमा नहीं होता तब तक वो इदारे सोए रहते हैं और कानून हरकत में नहीं आता। तो मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि लाहौर के अंदर बीजिंग अंडरपास है, जहाँ पे एक लड़के ने, जैसा कि आप वीडियो में भी देख रहे हैं, नीचे से ट्रैफिक गुजर रही है और उस लड़के ने बैक फ्लिप परफॉर्म की। तो बैक फ्लिप लगाने के नतीजे में अगर उसकी कैलकुलेशंस के अंदर जो है गलती होती है और वो नीचे गिर जाता है तो उसकी जान जाने का ख़तरा था, क्योंकि नीचे से ट्रैफिक गुजर रही है। लेकिन हमारे कानून के इदारे तब तक सोए रहेंगे जब तक कोई हादसा रोनुमा नहीं होता। और इसी तरह एक और नौजवान जो कि इसी तरह की हरकत कर रहा है, हाई जंप लगाता है, को रोकने के लिए कोई भी मौजूद नहीं है। तो मैं तमाम हुकाम बाला से भी ये दरख्वास्त करूँगा कि ये जो एप्लीकेशंस हैं इनके ऊपर रोक टोक होनी चाहिए और यहाँ पे कोई भी ऐसा कंटेंट जो कि वायरल किया जा रहा है, अब इस तरह का कंटेंट जब बच्चे देखेंगे वो भी ये कोशिश करेंगे कि हम भी इसको फॉलो करें। और मैं आपको ये भी बात बताता चलूँ कि चंद व्यूज़ की खातिर आप जो अपनी ज़िंदगी दाव पे लगा रहे हैं, क्या आपकी ज़िंदगी वापस आ जाएगी? इसके नतीजे में अगर कैलकुलेशंस के अंदर कोई गलती हो जाती है और आपकी जो बैक फ्लिप है वो नाकाम हो जाती है, अल्लाह ना करे कोई माजूरी हो जाती है और अगर आप नीचे गिर जाते हैं तो आप सारी ज़िंदगी जो है वो उससे रिकवर नहीं कर सकते हैं और जान जाने का तो ख़तरा है ही है। चंद व्यूज़ की खातिर और चंद पैसों की खातिर आप लोग जो हैं अपने माँ बाप के लिए और इस माशरे के लिए भी जो है बोझ बन जाएंगे। तो मैं हुकाम बाला से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि पहले तो हम ये देखते थे कि एक ट्रेंड आया था कि जो कि पुलिस वालों के साथ वीडियोस बनाई जाती थी, फिर ये था कि छोटी बच्चियों को ये फोर्स किया जाता था कि वो वीडियो इसमें डांस करें और माएँ जो हैं वो साथ खड़ी हो जाती थी। अब ये जो ट्रेंड, तीसरा ट्रेंड है, इसके अंदर वो स्टंट्स परफॉर्म किए जा रहे हैं और हमारे इदारे अभी तक सोए हुए हैं। इन एप्लीकेशंस के ज़रिए से आप पैसे कमा सकते हैं, तो वो चंद पैसों की खातिर अपनी जान को दांव पे लगा देंगे। तो मैं तमाम लोगों से और तमाम व्यूअर से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हर किस इस तरह के ट्रेंड्स को फॉलो मत कीजिए और इस तरह का गलत कंटेंट मत क्रिएट कीजिए खुदारा, और ताकि जो है हमारी आने वाली नस्लें और हमारे वो बच्चे जो कि इस तरह की एप्लीकेशंस को यूज़ करते हैं वो बच सकें। और अपनी जानों से मत खेलिए खुदारा। और वो इदारे जो कि इनको रेगुलेट करते हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इनके ऊपर मज़ीद स्क्रूटनी करें, अगर बैन भी करना पड़े कुछ अर्से के लिए इन एप्लीकेशंस को बैन करें, ताकि ये जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं आप इनका कंटेंट देखिए, एआई के अलावा इस कंटेंट के अंदर कोई भी चीज़ मौजूद नहीं होती है। इनके पास सिर्फ जो है कम कपड़े पहनकर अगर आप डांस करें, और जो वीडियोस आप अक्सर देखेंगे उसके अंदर जो बेहयाई को प्रमोट किया जा रहा है और उसके एवज़ आपको पैसे मिलते हैं। मैं उन तमाम पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो हैं अपने बच्चों पर कड़ी नज़र रखें, ताकि आपके बच्चे सारा दिन क्या करते हैं, उनकी एक्टिविटीज़ क्या हैं, उनकी दोस्तियाँ किधर हैं। अगर उनकी एक्टिविटीज़ जो हैं वो थोड़ी सी मशकूक हैं तो आप जो है उनको ज़रूर फॉलो कीजिए कि ये क्या कर रहे हैं, और ताकि वो जो है आने वाले वक्त के अंदर कोई भी इस तरह का हादसा रोनुमा ना हो सके। और आप जो है अगर सारा दिन उनके मुस्तकबिल के लिए कमा रहे हैं तो आपका ये भी फ़र्ज़ है कि उनके मुस्तकबिल के हवाले से ये भी देखिए कि उनकी दोस्तियाँ किन लोगों के साथ हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो हमारी पसंद आई है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।